नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर इंदु और स्वागत है आपका एक बार फिर मेरे चैनल ओजस होम्योपैथी में। दोस्तों, विंटर शुरू हो गए हैं। वैसे तो विंटर हेल्थ के इम्प्रूवमेंट करने के लिए बहुत ही अच्छा सीज़न होता है। इस सीज़न में बहुत सारे ग्रीन वेजेज जैसे कि बहुत सारी सब्जियाँ, साग और बहुत तरह के फल मिलते हैं जो कि आप अपनी डाइट में शामिल करके बहुत ही अच्छा न्यूट्रिशन पा सकते हैं। विंटर एक तरीके से और भी बहुत अच्छा होता है कि आप इस सीज़न में एक्सरसाइज ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हैं। ठंडी में आप जितना भी एक्सरसाइज करें, बॉडी में गर्माहट बनी रहती है। बहुत ज़्यादा जाड़े के दिनों में कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा परेशानियां भी आती हैं, जिनको दूर करने के लिए होम्योपैथी बहुत ही हेल्पफुल होता है। तो आइए जानते हैं आज के इस वीडियो में ठंड से जुड़ी हुई समस्याओं के बारे में और इसके होम्योपैथिक निदान के बारे में। दोस्तों, किसी को ठंड के दिनों में भी तलवों, हाथ के और पैर के तलवों में बदबूदार पसीना काफ़ी ज़्यादा आता है। ऐसे कंडीशन में आर्जेंटम नाइट्रिकम और मेडोरिनम जैसी दवाइयों को आप देख सकते हैं। ठंड में अगर खांसी ऐसी हो जिसमें कि कफ ना निकले, हल्का सा कफ निकल के रह जाए, तो वैसे कंडीशन में एंटिमटाट और कैसियाक्यू मेडिसिन आप ले सकते हैं। सर्दी की कंडीशन में जब बहुत ज़्यादा ठंड लग रही हो और सर्दी जैसी महसूस हो रही हो, ऐसे कंडीशन में आर्सेनिक 30 और काली म्यूर 6X जैसी दवाइयों को आप देख। दोस्तों, ठंडी के मौसम में सबसे बड़ी समस्या ड्राइनेस एंड रफनेस ऑफ स्किन की होती है। इससे बचने के लिए आप पेट्रोलियम, कैलकेरिया सल्फ, सोरिनम, सीपिया और सल्फर मेडिसिन ले सकते हैं। ये मेडिसिन आप कभी भी लेंगे तो अपने नियरेस्ट होम्योपैथी डॉक्टर की सलाह से ही लेंगे। ठंड में दूसरी एक बहुत बड़ी समस्या होती है दोस्तों कि स्किन से पपड़ी जैसी निकलने लगती है। तो स्किन से पपड़ी ना निकले, इसके लिए आप पेट्रोलियम और सीपिया मेडिसिन ले सकते हैं। ठंड में जॉइंट पेन बहुत ज़्यादा हो जाता है। जिनको पहले से जोड़ों में दर्द की शिकायत होती है, ठंड के सीज़न में उनके जोड़ों के दर्द की समस्याएं और भी ज़्यादा बढ़ जाती हैं। तो ऐसे कंडीशन में रस्टक्स, कैलकेरिया फॉस, कालमिया, आर्सेनिक और कॉस्टिकम जैसी मेडिसिन्स को हम अपने लक्षण के अनुसार ले सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, सबसे इम्पॉर्टेंट, ठंड में कोई भी परेशानी ना आए, इसके लिए खूब सारा ग्रीन वेजिटेबल्स ले, योगा एक्सरसाइज ज़्यादा से ज़्यादा करें, प्राणायाम करें, ताकि आपकी बॉडी में गर्माहट बनी रहे और आप ठंड के असर से बचे रहें। साथ ही सुबह शाम कोशिश करें कि पैर के तलवों में या फिर हो सके तो पूरे शरीर में सरसों के तेल की मसाज ज़रूर करें। रात में कोशिश करें सोने से पहले हल्दी वाला दूध का सेवन ज़रूर करें। दोस्तों, सर्दी से जुड़ी हुई कोई भी परेशानी हो तो इसके लिए अगर आपके पास कोई भी बीमारियों से जुड़ी हुई समस्याएं हैं तो आप मेरे कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट कर सकते हैं, जिसमें मैं आपको रिप्लाई देने की कोशिश करूंगी। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।